So the last topic is something like this: arrangements when all objects are not different. So in the last class I have just introduced this. For example, if you have 1, 2, 3, you have three objects, right? So all these three yes, objects sir. Are different, yes or no? Yes, sir. Yes, sir. So how many three-digit numbers can be formed using these three digits? So six. Three factorial. That is six, three factorial. Right? Okay. Six. Which is 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 1, 2, 3, 2, 1. Three, two, one. So now, take another example. Now also you have three objects, but the objects are 1, 1, 2. What is the difference between these three objects and these three objects? Sir, आपका screen hazy आ रहा है. हाँ sir, hazy आ रहा है. Yes sir. Okay, hazy क्यों आ रहा है बेटा? हाँ sir. हाँ sir, बहुत hazy आ रहा है. शायद कुछ देर वेट कर, कुछ देर में ठीक हो सर. सर एक्सक्यूज मी सर. हाँ बोलिए सर. अभी ज्वाइन किए सर, अब क्या करवाए सर? नहीं नहीं कुछ करवाए नहीं बेटा, अभी स्टार्ट हुआ था क्लास सर. अब थोड़ा क्लियर हुआ सर पेज. हाँ सर, अभी स्टार्ट हुआ. ठीक है. हाँ सर, बट ठीक हो जाएगा सर. थोड़ा फर्स्ट लाइन समझा दिए ना सर. वी आर टॉकिंग अबाउट द अरेंजमेंट्स व्हेन ऑल ऑब्जेक्ट्स आर नॉट डिफरेंट. व्हेन ऑल ऑब्जेक्ट्स आर नॉट डिफरेंट. फॉर एग्जांपल, इफ यू हैव थ्री ऑब्जेक्ट्स 1, 2, 3. All these three objects are different from each other. One is different from two, two is different from three, three is different from one, right? Then the yes, number sir. Of arrangements yes, will be sir. N factorial, which is 3 factorial. So if the objects are 1, 1, 2, you cannot write the six different arrangements here. Dekhiye? 1, 1, yes. 2, okay? And again, 1, 2, 1. 2, 1, 1. There are only three different arrangements. Can you see this? Yes. Yes, sir. Yes, sir. There are only three different arrangements, right? And if all the objects are same, if there are three ones, how many three-digit numbers can be formed with three ones? Sir, one. So, as you can see, if the objects are not all different, the number of arrangements are coming down, yes or no? Yes, sir. So the sir. Question is there a formula by which we can get the number of arrangements in this case also? Okay. So, yes, आप ध्यान दे दीजिए, मान लीजिए 1, 1, 2 है आपके पास. You have to form a three digit number. Okay. So, we'll try to use multiplication theorem. Okay. Sir, screen बहुत हिल गया. सबका वैसा ही है क्या बेटा? सर वो ठीक हो जाएगा. समझ में आ रहा है. समझ में आ रहा है सर. ओके, शायद इंटरनेट का प्रॉब्लम. थोड़ा बड़ा बड़ा लिखिए. हाँ ठीक है, मैं बड़ा लिखता हूँ. ओके, सो एज्यूम दैट यू हैव 1, 1, 2. यू हैव थ्री ऑब्जेक्ट्स. ओके, बोथ दिस वंस आर सेम, राइट? यस सर. लेट अस ट्राई टू यूज मल्टीप्लिकेशन थ्योरम. ओके, सो मल्टीप्लिकेशन थ्योरम में हम क्या करते हैं? वी विल ट्राई टू डिवाइड द हैपनिंग्स इन टू इवेंट्स. इवेंट वन, इवेंट टू, ऐसा डिवाइड करते हैं ना हम. पहला इवेंट, इसके बाद सेकेंड इवेंट, इसके बाद थर्ड इवेंट, ऐसा डिवाइड करते हैं, राइट? यस सर. इवेंट वन होने के लिए कितना ऑप्शन है, इवेंट टू होने के लिए कितना ऑप्शन है, इवेंट थ्री होने के लिए कितना ऑप्शन है, वो काउंट करते हैं, राइट? यस सर. इसके बाद बीच में एंड है तो मल्टीप्लाई करते हैं ऑप्शन को, और है तो यस सर, और है तो प्लस होता है. व्हाट वी डू, सो एज्यूम दैट यू आर द चाइल्ड, यू आर द पर्सन हु इज अरेंजिंग the numbers. Okay, so how can we divide this into events? Okay, so मैं क्या करता हूँ, देखिए ये ones दोनों same है ना. Yes sir. Yes sir. So मैं बोलता हूँ ये ones को छोड़ दो पहले में. So let us take this two. So इस two को मैं कितना तरीके से arrange कर सकता हूँ? सर तीन तरीके. हाँ, I can put the two in this place, first place, or second place, or third place, right? Yes sir. Event one is placement of what? Placement of two. समझ में आ रहे? Two. So in how many ways can it be done? Number of options कितना है इसका? Three. Three.
सो नंबर ऑफ ऑप्शन इज इक्वल टू थ्री. ओके, सो मान लीजिए टू कहीं ना कहीं आप पुट कर लिया, फॉर एग्जाम्पल हियर. ओके, नाउ लेट अस टेक दिस टू वंस. सो ई टू इज प्लेसमेंट ऑफ वंस. ओके, सो आपके पास दो वंस है ना, दो कार्ड्स है ना. यस सर. दो कार्ड्स को आप दो प्लेस में कितना तरीके से अरेंज कर सकते हैं? टू वन. हाँ, इफ दीज टू आर डिफरेंट देन देयर विल बी टू वेज, राइट? बट बोथ द वंस आर सेम. स्क्रीन. यस सर. यस सर. दोनों वंस सेम है ना. So if both the ones are same, sir, event two placement एक बार समझा दीजिए सर. हाँ देखिए बेटा, सर आपका वॉइस क्रैक कर देता. आप इवेंट्स के बारे में सोचिए, ठीक है? सो फर्स्ट टू को प्लेस कर लिया मैंने. टू को कितना तरीके से प्लेस कर सकते हैं? थ्री वेज. ओके, ये क्लियर है? यस सर. अब नेक्स्ट क्या करना है? बाकी दो प्लेस में दो वंस पुट करना है ना. यस सर. कितना तरीके से पुट कर सकते हैं आप बोलिए? दो प्लेस में दो वंस पुट करना है, कितना तरीके से पुट कर सकते हैं? सर वन. एक ही तरीका है, एक तरीका से. कैन यू से दिस? यस सर. सो ई टू कैन हैपन इन ओनली वन वे, राइट? यस. सो इन हाउ मेनी वेज कैन ई वन एंड ई टू हैपन? थ्री इनटू वन. वन ओनली थ्री वे. थ्री वे समझ रहे? यस सर. सो ये वन को देखिए, ये वन को आप ऐसा लिख सकता है, अगर वन एंड वन अगर डिफरेंट है तो आपको टू फैक्टोरियल आना चाहिए, राइट? वन एंड वन डिफरेंट है तो आपको टू फैक्टोरियल आना चाहिए, राइट? बट बिकॉज वन एंड वन आर सेम, यू आर डिवाइडिंग बाय टू फैक्टोरियल. समझ में आ रहा है? काम कर रहा है ऐसा? कैन यू सी दिस? हाँ सर. एक्चुअली ये जो टू फैक्टोरियल आना है, ये वाला समझा दीजिए सर. टू फैक्टोरियल डिवाइड क्यों हुआ सर? टू फैक्टोरियल से क्या है बेटा? सर वहां पे जो टू फैक्टोरियल है वो डिवाइड क्यों हुआ टू फैक्टोरियल से? मैं क्या कर रहा हूँ, अभी आप आंसर तो निकाल दिया, राइट? आंसर तो निकाल दिया ना. सो आंसर के लिए एक फॉर्मूला बना रहा हूँ मैं, एक फॉर्मूला जैसा बना रहा हूँ. एक्चुअली क्या हुआ देखिए, थ्री इंटू अगर ये दोनों डिफरेंट है तो आपको टू फैक्टर लाना चाहिए, राइट? बट बिकॉज दीज टू आर सेम, यू डिवाइडिंग बाय टू फैक्टोरियल. सो द फॉर्मूला लुक्स लाइक थ्री फैक्टोरियल बाय टू फैक्टोरियल. समझ में आ रहे? यस सर. इसका मतलब फॉर्मूला है, जैसा जैसा फॉर्मूला के बारे में सोचा तो यू हैव थ्री ऑब्जेक्ट्स. समझ में आ रहे? थ्री ऑब्जेक्ट्स का अगर डिफरेंट है तो कितना परमुटेशन आना चाहिए? थ्री फैक्टोरियल परमुटेशन. अगर मान लीजिए तीनों ऑब्जेक्ट सेम है, थ्री वंस आर देयर, सो फर्स्ट हम क्या करेंगे, तीनों को डिफरेंट मान के परमुटेशंस कितना है? 3 फैक्टोरियल. यस और नो? 3 फैक्टोरियल बाय 3 फैक्टोरियल. यस. 3 ऑब्जेक्ट्स आर सेम, सो यू डिवाइड बाय 3 फैक्टोरियल. बाय 3 फैक्टोरियल. दिस वन. समझ आ रहे? यस सर. यस सर. सो व्हेन ऑब्जेक्ट्स आर आइडेंटिकल यू जस्ट हैव टू. अरे ऐसे हम लोग वो फर्स्ट वाला केस में भी कर सकते हैं, जहां पे 3 डिफरेंट है तो 3 फैक्टोरियल डिवाइड बाय 1 फैक्टोरियल. हां 3 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय, कुछ डिवाइड बाय करने का जरूरत नहीं, बिकॉज़ ऑल आर डिफरेंट. यस और नो? यस सर. क्लियर? यस सर. अगर ये समझ में आया तो आई विल राइट अ फार्मूला फॉर दिस एंड आई विल गिव यू सम क्वेश्चंस फॉर 3 टू 1 इनटू 2 फैक्टोरियल बाय डिवाइडेड बाय 2 फैक्टोरियल. एक बार रिपीट कीजिएगा ना, समझ नहीं आया. नहीं नहीं, मैं अभी यहां कुछ मैं डिराइव नहीं कर रहा हूं, आई एम जस्ट ट्राइंग टू गेट अ फार्मूला. सो योर आंसर इज 3, राइट? 1 1 2 का आंसर तो 3 है ना? यस सर. एक्चुअली माय इस आंसर को सेकंड केस में जो आंसर है, फर्स्ट केस में जो आंसर है, वो दोनों कंपेयर करने के लिए सोच रहा हूँ. अगर तीनों डिफरेंट है तो एक्चुअली 3 फैक्टर लाना चाहिए, राइट? हाँ सर. यस सर. दो वन सेम हो गया ना, एक्चुअली बाय 2 फैक्टोरियल हुआ तब आंसर 3 आ गया. समझ आ रहे? यस सर. सो लेट मी गो टू द नेक्स्ट पेज, आई विल गिव यू सम मोर एग्जांपल्स. ओके,
सर एग्जांपल देकर समझे अच्छा होगा। हाँ क्या है बेटा? सर एग्जांपल देख के समझे अच्छा होगा। लेट मी गिव यू सम मोर एग्जांपल्स, यू विल अंडरस्टैंड। ओके सर, मे यू डू समथिंग विद दिस स्क्रीन सर, सर बिकॉज इट्स टू मच हेजी सर। सेकंड बेटा तो क्या कर सर, थोड़ा सा हेजी है सर। एक सेकंड बेटा, यहाँ नो डिस्टरबेंस कुछ लोगों को। एक सेकंड, देखते हैं जूम का व्हाइट बोर्ड लेके देखते हैं क्या चल रहे है? ओके यस सर। एक सेकंड, ये जूम का व्हाइट बोर्ड देखिए बेटा, इसमें कुछ बेटर आ रहा है क्या? नहीं ये कुछ, हां सर इसमें ठीक है। यस सर ठीक है, बेटर है क्या? ठीक है यस सर, हां सर आ रहा है सर। में परमिटेशंस व्हेन ऑल ऑब्जेक्ट्स आर नॉट डिफरेंट। ओके ये क्लियर है क्या इसमें? इज द स्क्रीन क्लियर नाउ? हेलो हाँ देखिए बेटा, स्क्रीन क्लियर है क्या अभी थोड़ा सा? हेलो हेलो, आवाज़ आ रही है? हेलो हेलो हेलो, यस सर यस सर। ओके let us take an example, okay? For example, you have a word deed, okay? So what is the number of arrangements? So what is the number of arrangements of the word deed, okay? So देखिए बेटा, डीड में कितना letters है? How many letters are there? Sir, 12 sir, 12. How many letters are there? Sir, 4. 4 letters. So you have 4 factorial in the numerator. Samajh rahe? Yes. Now how many repetitions are there? How many times e is there? 2 times. So 2 factorial. So you divide by 2 factorial. And how many times d is there? Sir, 2 times. So for this also you have to divide by 2 factorial. Samajh rahe? जितना बार रिपीटेशन हुआ उसे डिवाइड करना पड़ेगा। क्लियर है? सो 4 फैक्टोरियल कितना है? व्हाट इज 4 फैक्टोरियल? 24. 4 इनटू 3 24 बाय 2 इनटू 2 द आंसर इज 6। क्लियर है? यस सर 6। यस क्लियर? यस यस सर। टेक दिस वर्ड, कभी सुना हुआ है ये? What is this? Yes, sir. Mississippi. Yes, sir. Mississippi is a what? A river. Okay, river. Mississippi is a river in? Sir, Egypt. Egypt mein hai. Sir, America. America mein hai, okay. So, how many ways can you arrange the letters of the word Mississippi? That's the question. So, first you have to count all the letters. How many letters are there? 11. Sir, 11. So numerator mein you have 11 factorial divided by. So you just count the repetitions. How many times I is repeated? 3 times. Sorry. 3 times. 4 times. Sir, 4 times. So you have to divide by 4 factorial, okay? And how many times S is repeated? 4 times.
4 times divided by another 4 factorial. How many times p is repeated? 2 times. We have to divide by 2 factorial. Clear? Hai? Is it? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. So, apple. How many ways can the letters of the word apple be arranged? Sir, 5 factorial. 5 factorial by 2 factorial. 5 factorial divided by? 2 factorial. P is repeated 2 times. So, you just have to divide by 2 factorial. Clear? 2 factorial. Yes, sir. Any other words? Sir, Yugoslavia. Yugoslavia. Are there any repetitions here? Yes, sir. So only 10 factorial by? Simply 2 factorial is the answer. Clear? Yes. Easy? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. So do you understand this? Yes, sir. So yes, shall I go sir. To next next page? Next page, Jessica. Yes, sir. Yes, sir. So I'm clearing my drawings, okay? Yes, sir. So I'll give you an interesting question now. Okay. So this question is called dictionary problem. Kya hai? Ek naya problem hai, this is called dictionary problem, okay? ओके क्वेश्चन इज समथिंग लाइक दिस क्वेश्चन देखिए सचिन सबको पता है ऑल ऑफ यू नो अबाउट सचिन यस सर यस सर यस सर इफ यू अज्यूम दैट सचिन इज अ वर्ड ओके हाउ मेनी डिफरेंट अरेंजमेंट्स कैन बी मेड यूजिंग दीज लेटर्स सर 6 factorial दिस आर हाउ व्हाट इज 6 factorial व्हाट इज द वैल्यू ऑफ 6 factorial Just 720. Okay. So now the question is, try to understand the statement of the question. So all these 720 words, all these 720 different words are arranged in alphabetical order. Dictionary mein alphabetical order mein arrange hota hai na words? Yes, sir. Yes, sir. So all these words, 720 words, are arranged in alphabetical order. What will be the first word? What will be the second word? What will be the third word? So on. Okay. So let us try to understand the arrangement. So how will you find the first word? Sir, the one. We'll try to arrange this in alphabetical order. Okay. Let us arrange the letters in alphabetical order. A, C, H, I, N. Yes, yes or no? Yes, sir. So what will be the first word? A-C-H-I-N-S. This is the first word, right? Yes, sir. What will be the second word? Anybody, what will be the second word? Kaha se? A-H-P-I-N-S. H-I-S-N. Dekhe, aapka jo difference hai, initially A will not change. चेंज जो है लेफ्ट साइड से स्टार्ट होगा समझ में धीरे धीरे करके द नेक्स्ट वर्ड विल बी ए सी एच आई यस सर समझ में यस सर व्हाट विल बी द नेक्स्ट वर्ड देखिए सर ए सी एच एस आई एन हाँ ए सी एच इसके बाद यस सर रिपीट तो नहीं हो रहा ना कुछ एस आई एन हाँ रिपीट नहीं हो रहे समझ में क्लियर इसके बाद ए सी एच H-I-S-N-I, right? Yes, sir. इसके बाद A-C-H? N-I-S, right? N-I-S. इसके बाद A-C-H? N-S-I. Sir, N-S-I. देखिए, the changes will start occurring from the left side. Can you see this? Yes, sir. Yes, sir. In all these words, the first three letters are same, right? Yes or no? Yes. सारा ए सी एच ही सो ए सी एच छोड़ने के बाद आपके पास थ्री लेटर्स है दिस थ्री लेटर्स कैन बी अरेंज्ड इन हाउ मेनी वेज थ्री फैक्टोरियल सिक्स वेज थ्री फैक्टोरियल इसके बाद क्या होगा इसके बाद क्या होगा ये थ्री सर हाँ बोलिए बेटा सर एन आई एस तो एस आई एन से पहले आएगा ना
एन तो फिर मैं, एस से आप लोग गलत बोल दिया मुझे, सही बोल सर रहे। मैं से आपको वो बोल रही थी आप हाँ सुने हाँ नहीं। ठीक ठीक गुड गुड, थोड़ा सा गलत हो गया, गुड। सो फर्स्ट ए सी एच, क्या हो रहा है? क्या हो रहा, इरेजर क्यों नहीं निकल रहे? ओके, ए सी एच, इसके बाद क्या होगा? एन आई एस, राइट, एन एस आई, लास्ट में एस एन आई, एस आई एन, सॉरी, राइट, यस सर, एस आई एन, आई एन, राइट, देन एन एस आई। ओके सर, ये वाले फिर समझा दीने सर, नहीं समझ में आया। नहीं नहीं मैं बोल रहा हूँ बेटा, जैसा अल्फाबेटिकल ऑर्डर होता है ना जो डिक्शनरी में, हाउ डज द अल्फाबेटिकल ऑर्डर वर्क? सो फर्स्ट लेटर जो है ए सी एच आई एन एस, दिस विल बी द फर्स्ट वर्ड इन द डिक्शनरी बिकॉज ऑल द लेटर्स आर इन द अल्फाबेटिकल ऑर्डर, राइट? नो, मैं ये बोल रहा हूँ नेक्स्ट लेटर, एक लेटर फर्स्ट लेटर, फर्स्ट वर्ड इज स्टार्टिंग विथ ए, विल द सेकेंड वर्ड स्टार्ट विथ सी? विल दिस बी द सेकेंड वर्ड? व्हाट इज द क्वेश्चन? माय क्वेश्चन इज टू अरेंज द वर्ड्स दैट आर फॉर्म्ड, यू हैव 720 डिफरेंट वर्ड्स, राइट? यू हैव टू अरेंज देम इन अ डिक्शनरी इन द अल्फाबेटिकल ऑर्डर। समझ में आ रहे? यस सर। सो हमारा एक्चुअल क्वेश्चन है, Our actual question is, after arranging the letters of the word, the words of the arrangements, what is the rank of the word, Sachin? That's the question. I said numbers likhte gaya to, kahin na kahin Sachin bhi aayega na? Yes or no? Haan sir, I... It will be too long series. Writing all this, all the 720 different arrangements, somewhere in the list, you will also have Sachin, right? Yes, sir. Yes, so yes, the question is, what is the rank of the word Sachin? Samjhare? That's the question that we are trying to solve. So, good formula aayega iska. So, bahut hard hai. Nahi nahi, bahut hard nahi hai. First, if you understand how dictionary arrangement works, we can start doing this. Dictionary wala arrangement kaisa hota hai? Samjhare? First, the changes will start happening from the left side. Clear? सर यार फिर समझा दीजिए सर, दिखने वाला चेंजेस कैसे होता है? हाँ हाँ मैं एक बार समझा रहा हूँ। देखिए फर्स्ट, देखिए फर्स्ट वर्ड जो है, द फर्स्ट वर्ड विल बी द वर्ड इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर, राइट? ए सी एच आई एन एस, यहाँ तक समझ में आ रहे? दिस इज द फर्स्ट वर्ड। यस सर। यस सर। देन इफ यू वांट द सेकंड वर्ड, यू स्टार्ट जस्ट चेंजिंग दीज टू लेटर्स, ए सी एच आई, यस सर। समझ में आ रहे? देखिए जितना आगे से सेम रख सकता है उतना सेम रखना पड़ेगा। अब पहला चार लेटर सेम रखा तो बाकी दो लेटर्स को आइदर एन एस या एस एन हो गया ना? यस सर। इसके बाद ये आई को नहीं चेंज किया तो नहीं चलेगा, दिस आई हैज टू चेंज नेक्स्ट। समझ में आ रहे? बिकॉज इफ यू पुट ऑल द फोर लेटर्स सेम, यू हैव ओनली टू वेज ऑफ राइटिंग द अदर टू लेटर्स, राइट? इसके बाद क्या होना चाहिए? ए सी एच तो चेंज नहीं होगा, आई चेंज हो जाएगा। आई के प्लेस में क्या आएगा? इंस्टेड ऑफ आई यू गेट एन। सर एन। इसके बाद आई एंड एस विल कम इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर। इसके बाद ए सी एच एन एस आई, क्लियर है? यस सर। इसके बाद एन वाला खत्म, ए सी एच एन वाला खत्म हो गया। इसके बाद क्या आएगा? ए सी एच एस आई एन, कैसे होता है बेटा? डिक्शनरी में फर्स्ट लेटर क्या होता है? ए होता है। इसके बाद ए बी, हाँ ए बी से स्टार्ट होने वाला होता है। इसके बाद हाँ सर ए सी से स्टार्ट होने वाला होता है, राइट? यस सर। यस सर। ए चेंज नहीं हो रहा ना बेटा,
नेक्स्ट लेटर्स चेंज हो रहे हैं, देखिए बी से ए बी से बहुत सारा वर्ड्स आएगा, ए सी से बहुत सारा वर्ड्स आएगा, राइट? हाँ सर। फर्स्ट ये सारा वर्ड्स जो है ए से ही स्टार्ट हो रहे, देखिए ऑल दिस वर्ड्स आर स्टार्टिंग विद ए, क्लियर? तो सर ए भी तो चेंज होगा ना सर बाद में जाकर? बाद में चेंज होगा, मैं पहले से लिख रहा हूँ सर, क्योंकि 720 लिखना है ना आपको सर, में ही तो ए चेंज होगा ना। हाँ 720। अब एक क्वेश्चन मैं पूछता हूँ, ए से कब तक ए से स्टार्ट होने वाला वर्ड्स आते रहेगा? सर 5 फैक्टोरियल। हाँ ये समझ में आ रहा है आपको? यस सर। सो हाउ मेनी वर्ड्स विल बी स्टार्टिंग विद ए? अगर वर्ड ए से स्टार्ट हो रहे तो ये 5 लेटर्स तो 5 फैक्टोरियल वे में चेंज कर सकते हैं ना, 120, right? Yes, sir. So 120 words आएगा पहला A से, इसके बाद A के प्लेस में C से स्टार्ट होने वाला स्टार्ट होगा, समझ में आ रही? ओ अच्छा, हाँ सर ठीक है। मतलब ये पूरा मैं जस्ट स्टार्टिंग में लिख रहा हूँ मैं, सच दैट यू अंडरस्टैंड व्हाट इज हैपनिंग, ये क्लियर है? यस सर। सो अभी एक्चुअली सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे? हाँ सर ठीक है। यस सर। आपको भी इसमें लिखने का ऑप्शन होता है क्या बेटा? आप भी लिख सकते हैं क्या इस बोर्ड में? यस सर। माइक जमाने में वो हाथ पड़ जाएगा उसमें। ओके नाउ हमारा वर्ड क्या है? सचिन है ना? यस सर। यस सर। सो फर्स्ट देखिए, सचिन तो एस से स्टार्ट हो रहा है ना, यस सर? यस सर। यस सर। सो फर्स्ट the alphabetical order is AC, इसके बाद H, I, N, S, yes or no? N, yes sir. Yes sir. So out of all the 720 words, first बेटा A से start होने वाला सारा खत्म हो जाएगा ना, S से start होने वाला शुरू होने से पहले, right? Sachin yes, starting sir. With S. Yes, yes sir. Yes sir. So all the words starting with A has to complete, right? Before going there. Yes sir. So yes, how many sir. Words are there with starting with A? The 5 120. 5 factorial. Okay. Next, after all the words starting with A, immediately S wala nahi aayega na. Iske baad kya aayega? A wala complete hone ke baad. C wala kitna aayega? अभी तक 500-600 वर्ड्स खत्म हो गया, समझ में आ रहे? क्या हुआ? एन वाला भी कंप्लीट होने के बाद अब एस से स्टार्ट हुआ, समझ में? यस सर। यस सर। यस। सो ये तो फर्स्ट वर्ड एस से स्टार्ट होना भी 120 होगा, मेरा सचिन भी ये 120 में कहीं ना कहीं होगा ना, राइट? हां सर। यस सर। नाउ वी हैव टू गो इनसाइड दिस 120, समझ में आ रहे? ये सर हर एक कॉम्बिनेशन को देखना पड़ेगा। सो एस से स्टार्ट हुआ तो इमीडिएटली क्या आएगा? व्हाट इज द फर्स्ट वर्ड स्टार्टिंग विद ए? A. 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 Yes, A से कितना स्टार्ट होगा? How many words start with S A? 4 factorial. 24 words होगा, right? ये सारा पहला आ जाएगा। Yes sir. Yes. मेरा सचिन भी इसी में है ना? Yes sir. First, फिर sir, फिर C, फिर alphabetical. 24 के अंदर फिर जाना पड़ेगा, समझ में आ रहे? हाँ sir. Yes. S A से 24 स्टार्ट होगा starting में, but मेरा सचिन भी S A से स्टार्ट हो रहा है ना? Yes sir. So, यही 24 के अंदर होगा ये? Yes sir. Yes sir. So yes A से start हुआ तो starting में S के बाद क्या आएगा? C. Sir C. C. So S से कितना start होगा? 6 start होगा, right? Yes sir. But मेरा सचिन भी S से ही start हुआ, right? Yes sir. तो मतलब 6 के अंदर होगा मेरा सचिन? Yes sir. So S C से start हुआ तो इसके बाद पहला क्या आएगा? S C के बाद? दोनों में कुछ ना कुछ। उसके बाद क्या आएगा? आई आएगा। उसके बाद एन ही आएगा, राइट?
सचिन इज द फर्स्ट वर्ड स्टार्टिंग विद एस यस और नो यस सर देख सकते हैं एस के बाद बाकी लेटर सारा अल्फाबेटिकल ऑर्डर में है सचिन में यस सर यस सर सो सचिन इज द फर्स्ट वर्ड स्टार्टिंग विद एस बिफोर दिस हाउ मेनी वर्ड्स आर ऑलरेडी कंप्लीटेड 600 पर अगर और भी कॉम्प्लेक्स हो सकता है ना सर वो तो 616 तक भी जा सकता है एक और करेंगे ये तो इजी हो गया एक और करेंगे ओके सर बहुत अच्छा था सर राइटिंग वेट हां क्लियर है ये क्वेश्चन और अच्छा लगेगा हाँ हाँ वो उतना बड़ा किया तो आपको बोरिंग लगेगा बेटा अभी बहुत बड़ा नहीं करेंगे एक डिसेंट लेवल का करेंगे ओके Yes, sir, done. बहुत बड़ा किया तो आपको लिखने में बहुत बड़ा हो जाएगा ओके विल ट्राई टू गेट द कॉन्सेप्ट राइट सो नेक्स्ट बेटा मंडे करेंगे ओके यूजुअली जो हम करते हैं ओके सर मंडे हाउ मेनी एक्चुअल वर्ड्स आर देयर यूजिंग द वर्ड मंडे 5 factorial 6 factorial ये भी 720 है ओके यस सर क्वेश्चन इज व्हाट इज द रैंक ऑफ द वर्ड मंडे क्लियर है सो टू अंडरस्टैंड दिस लेट अस फर्स्ट एनालाइज द अल्फाबेटिकल ऑर्डर ऑफ द लेटर्स प्रेजेंट इन दिस वर्ड सो ए इसके बाद डी है सर आफ्टर दैट एम एन ओ वाई ओके सो फर्स्ट डिक्शनरी में विल हैव ऑल द वर्ड स्टार्टिंग विद ए राइट यस सर सो हाउ मेनी वर्ड स्टार्टिंग विद ए 120 वर्ड्स ओके यस सर सो आफ्टर ऑल दीज वर्ड्स आर कंप्लीटेड देन कम्स द वर्ड स्टार्टिंग विद डी राइट डी यस सर सो ये भी 120 5 factorial यस सर सो नेक्स्ट कम्स द वर्ड स्टार्टिंग विद एम Actually, ये 120 है, but we have to go inside this 120, right? Because my Monday is also starting with. Yes, sir. Yes, sir. So let us try to go inside, okay? So out of all these 120 words, okay? So initially, we'll get words starting with M A, right? Yes, sir. M use किया तो alphabet का next क्या आएगा? A आएगा ना? Is or not? Yes, sir. Yes, sir. इसके बाद M A के बाद क्या आएगा? M D, right? Yes, sir. M-D के बाद उसके बाद M-N. Yes, sir. इसके बाद उसके बाद M-O आएगा. M-O का वर्ड्स आएगा, is or no? Yes, sir. Okay. How many words are there which starts with M-A? 4 factorial. 4 factorial. Here also you have 4 factorial. Here also you have 4 factorial. Okay. Yes, sir. Which is 24. 24, 24, 24. Okay, all these are completed before word starting with MO, right? Yes. MO से भी आपको 24 आएगा, but you have to go inside these 24, right? Because my Monday is also starting with MO, right? Yes or no? Yes, sir. So you have to go inside these 24, right? Now out of so the word starting with MO. So, MO के बाद स्टार्टिंग में फर्स्ट व्हाट इज द फर्स्ट थ्री थर्ड लेटर ए MO के बाद MO ए से स्टार्ट होने वाला सारा शुरू होगा राइट यस हाउ मेनी ऑफ दिस 6 ऑफ दिस राइट 3 factorial यस 3 factorial MO ए के बाद MO डी से स्टार्ट होगा राइट डी 3 factorial इज ऑन ये भी 6 होगा इसके बाद MO एन से स्टार्ट होगा राइट यस 6 factorial 6 Yes, बट ये 6 के अंदर जाना पड़ेगा मुझे है सर बिकॉज मेरा मंडे भी यही से स्टार्ट हो रहा है राइट यस सर तो आप एमओएन के बाद नेक्स्ट लेटर
एम वो एन के बाद इमीडिएटली क्या आएगा अल्फाबेटिक लैडर में? ए। एम वो एन ए से दो होगा, है सर ना? यस सर। उसके बाद एम वो एन डी से दो होगा, बट इस दो के अंदर जाना पड़ेगा, समझ में आ रहे? यस सर। मंडे में भी वो है, सो एम वो एन डी के बाद ए ए वाई ए और वाई तो स्टार्टिंग में ही मंडे आ रहे हैं ना? यस सर। यस सर। यस सो आफ्टर ऑल दीस आर कंप्लीटेड, after m word 299 words are completed, the immediately next word is monday, right? to sabko add kar denge na sir, so add kar lijiye 120 plus 120 240 ho gaya, iske baad 24 24 24 kitna sir 72 72 word ho gaya, 6 plus 6 12 ho gaya sir 338 ek 2 ho gaya 346 ha ye 346 hai but the yes, sir. rank yes, is 347 hai sir no बेटा इससे और कॉम्प्लिकेटेड दे दो, मिसिसिपी मिसिसिपी नहीं करेंगे, मिसिसिपी बोर बहुत हार्ड है, ठीक है, इजी होना है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट होना चाहिए सर, सैटरडे सैटरडे आज करती हैं, नहीं बेटा यस सर, ओके सैटरडे चाहिए क्या? इस बार थोड़ा जल्दी करेंगे, ठीक है? हाँ सर। ये क्लियर करूँ सारा? यस सर। यस सर। यस सर। नेक्स्ट वर्ड इज सर अल्बर्ट, ठीक है बेटा, जो अल्बर्ट छोटा हो गया ना, सारा सिक्स वर्ड्स ही हो रहे हैं ना, सैटरडे करेंगे? यस सर। यस सर। सैटरडे, हाउ मेनी वर्ड, हाउ मेनी लेटर्स आर देयर? 8 लेटर्स दिस टाइम, 8 factorial, okay? Total words. So what is the alphabetical order? इसमें repetition हो गया बेटा, ध्यान दे दीजिए. Yes sir. Yes sir. So repetition. तो पिछला वाला का answer 327 होगा ना? क्या बेटा? Yes sir. तो 327 होगा ना? Yes sir. पिछले वाले का answer 327 होगा. Yes sir. 327. आप देख लीजिए. Calculation थोड़ा सा mistake हो गया तो, okay? तो इसका कुछ formula नहीं है निकालने का? हाँ देखते हैं बेटा. पहले समझिए प्रोसेस समझिए, इसके बाद फॉर्मूला अपने आप से डिराइव होगा. ये रेपिटेशन हुआ, ध्यान से देखिए, दिस विल नॉट बी सेम एज द प्रीवियस वन. यस सर, ए रिपीट. यस सर. हां, सो रेपिटेशन समझने के लिए फर्स्ट रेपिटेशन के एक छोटा वाला करेंगे, फर्स्ट एप्पल करेंगे, समझ रहे? एप्पल में पी रिपीट हो रहा है ना? Yes, sir. So apple ka arrangements, how many will come? 5 factorial by 2 factorial, right? Yes, sir. Yes, sir. That is 60. Yes, sir. There are only 60 arrangements, okay? Yes, sir. So yes, out sir. of the 60, देखे, apple तो पहला पहला आ जाएगा, इसलिए मैं apple नहीं करता हूँ. Let me take a word, P-L-E-P-A, plepa, okay? I want the rank of plepa. Okay. समझ में आ रहा है क्वेश्चन? तो 5 factorial by 2 factorial क्यों हुआ सर? क्योंकि P repeat हुआ था ना? याद है? Yes sir. Repeat हुआ तो you have to divide by the number of repetitions. Okay sir. Okay. Out of the arrangements of the word apple, what is the rank of the word plepa? That is the question. Clear है? Yes sir. So, यहां देखिए थोड़ा सा डिफरेंस आएगा. सो फर्स्ट व्हाट इज द अल्फाबेटिकल ऑर्डर ऑफ द लेटर्स? ए, इसके बाद ई, है सर? सर ए ई एल पी पी एल पी पी, राइट? सो इनिशियली यू आर गोइंग टू गेट वर्ड्स स्टार्टिंग विद ए, है सर? क्लियर? यस सर. यस सर. So how many words are there which start with A? Sir,
सर फोर फैक्टोरियल फोर फैक्टोरियल बाय सर टू फैक्टोरियल हां देखिए बेटा यहां दिक्कत हो रही है देखिए इफ ए इज फिक्स्ड इन द फर्स्ट प्लेस द रिमेनिंग फोर प्लेसेस हैव टू बी फिल्ड विद दीस फोर लेटर्स इज और नो यस सर बट इन दीस फोर p is repeated is or no yes sir so yes, we're going sir. to have 4 factorial by 2 factorial sound right yes sir yes sir yes sir yes sir haan, yeah, this is what you need to understand so there are only 12 words starting with a is or no yes sir next yes, kya sir. aayega beta ek wala sara words complete ho gaya next kya aayega sir e wala aayega na sir e so e sir, e. kitna words hoga if e is fixed The remaining four places are to be filled with ALPP. Sir, ये भी 12 होगा. Sir, again 12. So ये भी 4 factorial by 2 factorial है, ऐसा ना? Yes sir. Yes sir. Yes sir. 12 आएगा. Next. Sir, L. L से start होगा. अगर L first place में fill किया तो ALPP को fill करना है. ये भी 12 आएगा, right? Yes sir. Next क्या आएगा? L वाला words भी complete हो गया. Now you have sir, P. starting with P. अब ध्यान से देखिए बेटा अगर P फर्स्ट प्लेस में फिल हो गया तो बाकी चार प्लेसेस जो है यू हैव टू फिल ए ई एल फोर फैक्टोरियल फोर फैक्टोरियल नहीं आएगा दिख रहा है आपको यस सर यस सर सो यू हैव 24 ऑफ दिस बट आपको ध्यान से देखिए 24 के अंदर जाना पड़ेगा मुझे राइट यस बिकॉज़ माय प्लेपा इज आल्सो स्टार्टिंग विद पी ओके सो यू हैव टू गो इनसाइड दिस 24 लेटर 24 वर्ड्स ओके Yes, sir. So what is the immediate A. letter? A. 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 Okay. So how many words start with PA? 3 factorial. 3 factorial. 3 factorial. Clear hai? Yes, sir. Iske baad PA ke baad kisse start hoga? PE se start hoga, right? Yes, sir. Yes, sir. ये के बाद पी से स्टार्ट होगा हाउ मेनी 6 राइट देन 6 यस सर देखिए 24 में 12 कंप्लीट हो गया इसके बाद पी 48 54 56 58 ये हो गया पी हो गया इसके बाद पीएल यस और नो यस सर हां सर पीएल इज ऑन सर 6 होगा बट हम इस 6 के अंदर जाना पड़ेगा राइट बिकॉज़ माय यस यस सर सो अंदर जाएंगे सर अगर अंदर जाना होता तो सर वो 6 को काउंट नहीं करते हैं हां नहीं करना है ना क्योंकि 6 के अंदर है मेरा हां सर ठीक है समझ रहे सो पीएल से स्टार्ट हुआ नेक्स्ट इमीडिएटली लेटर कौन सा आएगा ए सर ए सो पीएल ए से हाउ मेनी वर्ड्स आर देयर स्टार्टिंग विद पीएल ए सर 2 सर 2 सर 2 देखिए वी आर गोइंग इनसाइड द 6 ए 6 के अंदर पहला दो जो है पीएल ए से स्टार्ट होगा ओके आफ्टर दैट पीएल E. E से स्टार्ट होगा राइट पीएल ई से भी दो होगा राइट टू बट इस दो के अंदर जाना पड़ेगा मुझे यस प्लेपा इज आल्सो स्टार्टिंग विद मैं सेकंड वाला होगा हां सो पीएल वाला एपी विल बी द फर्स्ट वन राइट यस सर दिस इज द फर्स्ट वन एंड पीएल ई पीए विल बी द नेक्स्ट वन समझ रहे सर 77 हां अब हो गया 77 नहीं बेटा सिर्फ टोटल 60 है सही से काउंट करिए ये 24 काउंट नहीं करना है 24 के अंदर गया हमने समझ रहे 56 सो 12 12 12 36 हुआ 6 6 12 हुआ एक 2 एक 1 एक 1 2 1 1 53 कितना 50 52 2 तो 53 नहीं 52 ही है 1 भी ऐड कर लिया मैंने इस बार 53 नहीं सर 1 लास्ट वाला सर क्यों ऐड होगा 11 क्यों हुआ लास्ट में 11 है वो कैरी और है यस सर 52 ही 52 51 खत्म हुआ इसके बाद नेक्स्ट वर्ड इज प्लेपा ओके सो 52 इज यस सर यस सर रैंक इज 52 क्लियर है यस सर सो यस ध्यान से देखिए बेटा इफ देयर इज रेपिटेशन थोड़ा सा प्रोसेस कॉम्प्लिकेट होगा कैन यू सी दिस यस सर यस सर सो यूजुअली अगर रेपिटेशन सर रैंक तो सर 52 सर 50 सेकंड ही होगा ना सर हां 50 सेकंड द रैंक इज 52 हां ठीक है सर फिर इसका कुछ फार्मूला नहीं होता हां यही बोल रहा हूं अगर इफ रेपिटेशन इज देयर
the process is complicated. There is no standard formula to do this. आपको लिख के देखना पड़ेगा. You have to count the arrangements, okay? अगर repetition नहीं है तो उसके लिए formula है. वो formula पहले सर Saturday को कर लेते हैं सर. Saturday छूट जाएंगे नहीं तो. Saturday अगर चाहिए तो आप खुद से कर लीजिए बेटा. सर ठीक है सर कर लेंगे. ओके सर. हाँ बोलिए बेटा. सर पी से सिक्स कैसे हुआ? कौन सा सिक्स आप यहाँ लिख सकते हैं? कौन सा सिक्स में दिक्कत है आपको? कौन सा सिक्स में दिक्कत है सर? इसमें बाय टू फैक्टोरियल नहीं किया इसमें. यस सर थ्री फैक्टोरियल. अगर पी यहाँ यूज हो गया फॉर एग्जांपल, एक पी यहाँ यूज हो गया ना. यस सर. एंड ए भी यूज हो गया. सो रिमेनिंग लेटर्स क्या है? ELP है ना, इसमें रेपिटेशन नहीं है ना? ये तीन लेटर्स में रेपिटेशन नहीं है, इसलिए बाय टू फैक्टोरियल करने का जरूरत नहीं है. जब तक A यूज हुआ, व्हेन यू आर यूजिंग A, इन द रिमेनिंग प्लेसेस यू कैन यूज ELPP, राइट? देयर आर टू पीस हियर, सो दैट्स व्हाई वी आर डिवाइडिंग बाय टू फैक्टोरियल. क्लियर है? Yes sir. इसी कारण मेरा आंसर 5 आ गया. यहाँ तक ओके है? Yes sir. चले erase this, erase all this. Yes sir. So next देखिए बेटा, shortcut बोल रहा हूँ मैं. Dictionary problem के लिए shortcut. शॉर्टकट फॉर डिक्शनरी प्रॉब्लम व्हेन नो रेपिटेशन. ओके, नो रेपिटेशन का मतलब क्या है? ऑल द ऑब्जेक्ट्स आर डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट, डिफरेंट ऑब्जेक्ट. फॉर एग्जांपल मंडे वाला क्वेश्चन जो है, हम मंडे क्वेश्चन ऐसे करना है लिख के. फॉर एग्जांपल मंडे क्वेश्चन ले लीजिए, इस पे हम फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं. ओके, ये एक्चुअली फॉर्मूला नहीं बेटा, शॉर्टकट मेथड है. ओके, सो इफ यू वांट टू फाइंड द रैंक ऑफ द वर्ड मंडे, सो व्हाट यू डू इज यू हैव टू ड्रॉ ए ग्रिड लाइक दिस. इस पे मंडे लिख लीजिए. लिख सकते हैं? एक बार मंडे लिख सकते हैं? ओके, क्लियर. इसके बाद क्या करिएगा, स्टार्ट विथ जीरो फैक्टोरियल स्टार्ट कर सकते हैं. इसके बाद 1 फैक्टोरियल, इसके बाद 2 फैक्टोरियल, इसके बाद 3 फैक्टोरियल, इसके बाद 4 फैक्टोरियल, इसके बाद 5 फैक्टोरियल लिख लीजिए. लिख सकते हैं? सर जीरो फैक्टोरियल क्या होता है? 1 होता है ना, लास्ट क्लास में हम डिस्कस किया. यस सर. जीरो फैक्टोरियल इक्वल टू 1. ओके, बट कैसे सर, कैसे होता है वो? लास्ट क्लास में डिस्कस किया बेटा, वीडियो देख लीजिए. ओके सर. क्लियर है? अभी तक क्या करना है? अगर मंडे का रैंक चाहिए, सो जस्ट राइट मंडे इन अ ग्रिड एंड राइट जीरो फैक्टोरियल, 1 फैक्टोरियल, 2 फैक्टोरियल, सो ऑन. अगर बड़ा लेटर है तो, बड़ा वर्ड है तो और भी आएगा. ओके, यस सर. इसके बाद क्या करना है, यू जस्ट हैव टू राइट द लेटर्स इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर. व्हाट इज अल्फाबेटिकल ऑर्डर? ए डी. ओके, इसके बाद एम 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 एन एम एन ओ वाई. सो फर्स्ट देखिए, यहाँ शॉर्टकट मेथड देखिए. फर्स्ट एम देखिए. सो एम तक पहुँचना है तो कितना लेटर्स को आप पार करना पड़ेगा? दो लेटर्स को पार करना है ना, है सर ना? यस सर. एम तक पहुँचने के लिए आपको दो लेटर्स को पार करना है. एम को कैंसिल कर लीजिए, एम के नीचे दो लिख लीजिए. दो का मतलब क्या है? दो लेटर्स को पार किया आपने. समझ रहे? यस सर. एम को काट लीजिए, एम इज डन. ओके, नेक्स्ट. ओके सर. स्टार्ट विद, गो टू ओ. वो को पहुंचने के लिए आपको कितना लेटर्स को पार करना है? फोर नहीं, ऑलरेडी कट हो गया. एम का काम हो गया थ्री. वन टू थ्री, राइट? सो राइट थ्री हियर. यू हैव टू गो थ्रू थ्री लेटर्स बिफोर रीचिंग ओ. सो ओ भी कैंसिल कर लीजिए.
Next, go to N. How many letters should you cross to reach N? Two. So N को भी cancel कर लीजिए. Next, D. How many letters should you cross to one. So D cancel करके D के नीचे one लिख लीजिए. How many letters should you cross to reach A? Zero. Cancel A. Right, zero. How many letters should you cross to reach Y? Zero. Cancel Y and write zero. So rank of Monday. Rank of Monday is nothing but 2 times 5 factorial. देखिए ये 2 और इसको multiply करना है. समझ रहे? Plus 3 times 4 factorial plus 2 times 3 factorial plus 1 times 2 factorial. Okay? बाकी सब जीरो. 0 times 1 factorial plus 0 times 0 factorial. ये लिखने का जरूरत नहीं ना? दोनों जीरो है? Yes sir, zero है. Yes sir. So ये सब कुछ करके last में plus 1 करना पड़ेगा. That will give you the rank. Basically ये जो है, these are the number of words that come before Monday. समझ में आ रहे? हाँ sir, जैसे हम लोग बाद में 1 तो actually आप देखा तो these numbers will be same as what you have calculated. एक बार आप calculation देख लीजिए Monday का. हाँ sir, वैसे 120 दो बार आएगा, so 240 आएगा, 24 three times, 72 आएगा, 6 दो बार आया, 12 आया, एक बार 2 आया, last में एक 1 add किया हमने. यही आया आपको आंसर? Yes sir. 327. देखिए. Yes. So the rank of the word Monday is 327. Clear है? Yes sir. Yes sir. So ये shortcut yes, आप use कर सकते हैं. रुकिए सर लिखने दीजिए. हाँ, ये shortcut use कर सकते हैं. ये पर शॉर्टकट भी तो सर पूरा लॉजिक के ही साथ है. हाँ वो इसलिए ये फॉर्मूला नहीं है, शॉर्टकट है. अगर जो भी आप कर रहे हैं वो जल्दी कर रहे हैं. सर तो फिर रिपीटेशन के लिए तो सर कोई शॉर्टकट नहीं होगा? रिपीटेशन के लिए बहुत कॉम्प्लिकेट हो जाएगा बेटा, उसमें उसको लिख के करना इजी होता है, क्योंकि कभी कभी बाई टू फैक्टर करना पड़ता है, कभी कभी है ना रेपिटेशन के हिसाब से चेंज करना पड़ता है ना चीजें. यस सर. यस सर. उसके लिए शॉर्टकट थोड़ा सा दिक्कत होता है, शॉर्टकट निकालना सर. हाँ सर, वो सैटरडे वाला का आंसर क्या है? कौन सा आंसर सर? तो आपको करना पड़ेगा बेटा, ऐसा नहीं बोल सकता ना आंसर. सर मेरा 10710 है. चेक कर लीजिए क्या मुझे करना है क्या? रेपिटेशन का सर, उसमें शॉर्टकट भी नहीं लगा सकते? वो शॉर्टकट भी नहीं होता है ना, उसको करके ही देखना पड़ेगा. कर करूं क्या? नहीं सर, वो होमवर्क दे दीजिए सर, नहीं होगा फिर आप कर. हाँ हाँ ठीक है, आप ट्राई कर लीजिए, अगर नहीं हुआ तो मैं करता हूँ नेक्स्ट क्लास में. ओके ओके सर. शैल आई गो टू नेक्स्ट टॉपिक? ओके सर. यस यस. ये नोट किया बेटा? यस सर. यस सर. यस सर. सो नेक्स्ट देखिए, कॉम्बिनेशंस आर द अदर वर्ड फॉर दिस इज सेलेक्शंस. ओके क्लियर? सो फॉर एग्जांपल, इफ यू हैव ए बी सी, इफ यू हैव थ्री ऑब्जेक्ट्स, सो इन हाउ मेनी वेज In how many ways two objects can be selected? If this is the question, in how many ways two objects can be selected? So when you think about selections, arrangement is not important. That's what you need to understand. When you talk about selections, arrangements are not important. For example, ABC hai, three objects hai. सो नंबर ऑफ सेलेक्शंस जो है, ए बी को सेलेक्ट कर सकते हैं आप, यस और नो? ए सी को सेलेक्ट कर सकते हैं? यस सर. और बी सी को सेलेक्ट कर सकते हैं? समझ में आ रहा है? ओ सर, मतलब बी ए भी हो सकते हैं ना सर? हाँ, एक्चुअली अरेंजमेंट्स है तो ए बी एंड बी आर डिफरेंट अरेंजमेंट्स, बट इन टर्म्स ऑफ सेलेक्शंस ए बी एंड बी तो सेम है ना? हाँ सर. अगर मान लीजिए आपको सिर्फ सेलेक्ट करना है,
You have to select things. Then order is not important. Can you say this? Yes, sir. Basically, AC and CE are same. So AC को एक ही बार count करना पड़ेगा. BC and CD are same. So you have to count this only once. So the number of selections is only 3. Clear or not? Yes, sir. For example, yes, sir. ABCD. How many selections are possible of two objects? So क्या होगा? AB ऐसा आप कर सकते हैं. AB, AC, AD, BC, BD, CD. ऐसा ना? AB, AC, AD, BC, BD, right? And CD. Clear है? Yes, sir. Yes, sir. So these are the different selections. So selections and arrangements में difference क्या है? सर उसमें एक object को लेकर गए थे, इसमें दो object को काम करने. नहीं नहीं नहीं. In selections arrangement is not important. नहीं. Arrangements में हम combination में order important. हाँ combination में order important नहीं है. Usually English में भी वही है ना, selection का मतलब क्या? You just select persons, right? Yes sir. You don't need to arrange. Yes sir. So combination तो एक ही हो गया. हाँ. सब कुछ करने के लिए. समझ रहे? सर combination को combinatorics बोलता है ना? हाँ. पूरा permutation combinations chapter को combinatorics बोलते हैं बेटा. पूरा chapter को combinatorics बोलते हैं. हाँ. ठीक है? अब क्वेश्चन है, हाउ डू वी कैलकुलेट द नंबर ऑफ कॉम्बिनेशंस एज वी हैव कैलकुलेटेड द नंबर ऑफ अरेंजमेंट्स. अरेंजमेंट्स का तो फॉर्मूला पता है ना आपको? हाँ सर. सेलेक्शंस का फॉर्मूला क्या होता है? फॉर एग्जांपल देखिए, अपना फैक्टोरियल, इफ यू हैव ओनली स्मॉल नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स एंड ईजी सेलेक्शंस, डायरेक्टली आप लिख के देख सकते हैं. बट मान लीजिए आपके पास 10 ऑब्जेक्ट है और आपके पास 14 प्लेयर्स है. यूजुअली आप क्रिकेट वाला गेम ले लीजिए, यू हैव 14 प्लेयर्स राइट टीम में. हाँ सर. उसमें से आपको प्लेइंग 11 को सेलेक्ट करना है ना. 11 होता है सर टीम में, 14 होता है जब टूर में जाते हैं, उसमें 11 लोग को सेलेक्ट करते हैं प्लेइंग 11. ओके फॉर अ मैच. हाँ. सो 14 में से 11 लोगों को सेलेक्ट करना है. इसको आप लिख के करना बहुत मुश्किल होगा राइट? यस. Yes. So you need some mathematical framework to try to analyze this question, right? Yes. Yes, sir. So number of combinations ka ek formula derive karenge. That's the first thing that we are going to do. Okay. So did you write this down? Yes, sir. Ho gaya. Yes, sir. Done. Yes, sir. Done. Shall I rub this? Yes. Sir. Yes, sir. Yes, sir. तो देखिए बेटा, द क्वेश्चन इज नंबर ऑफ सेलेक्शंस. नंबर ऑफ सेलेक्शंस का फॉर्मूला जो है, हम मल्टीप्लीकेशन थ्योरम एंड नंबर ऑफ परमिटेशंस, ये दोनों कॉन्सेप्ट्स को मिला के डिराइव करता हूं मैं. ठीक है? So if you have n objects, आपके पास n objects है, you have to select r objects, okay? Out of n objects, in how many ways can you select r objects? यही है ना question हमारा? Yes sir. Yes sir. For example, example. Sir. 10 objects. You have 10 objects. You have to select 3 objects. Okay? How many ways can it be done? That's the question. Okay. So हम multiplication theorem और number of permutations, ये दोनों concepts को मिलाएंगे. देखिए कैसे करता हूँ. First, let the number of selections. आपको पता नहीं ना अभी कितना selections होगा? That is what we are going to derive, right? Yes, sir. भी x मान सकता हूँ? Yes, sir. लेट द नंबर ऑफ सेलेक्शंस बी एक्स. ओके, इसका मतलब मेरे पास 10 ऑब्जेक्ट है, 10 ऑब्जेक्ट में से 3 ऑब्जेक्ट को मैं, ठीक है, एक्स तरीके से निकाल सकता हूँ. ओके, एक्स इज टू बी फाउंड आउट. ओके, क्लियर? नाउ थिंक अबाउट
थिंक अबाउट अरेंजमेंट्स, थिंक अबाउट अरेंजमेंट्स फॉर सम टाइम, ओके। सो ये क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करिएगा, ये 10 ऑब्जेक्ट्स में से 3 ऑब्जेक्ट्स को अरेंज करना है, इन हाउ मेनी वेज कैन इट बी डन? आपके पास 10 ऑब्जेक्ट है, इन हाउ मेनी वेज कैन यू अरेंज 3 ऑब्जेक्ट आउट ऑफ 10 ऑब्जेक्ट्स? इसको दो तरीके से कर सकते हैं, गुड, इसको दो तरीके से कर सकते हैं बेटा। फर्स्ट यूजिंग नंबर ऑफ परमिटेशंस, नंबर ऑफ परमिटेशन कितना होगा? 10p3, राइट? है ना, फर्स्ट प्लेस का 10 में कोई भी रख सकते हैं, फर्स्ट प्लेस के लिए 10 ऑप्शंस, नेक्स्ट प्लेस के लिए 9 ऑप्शंस, नेक्स्ट प्लेस के लिए 8 ऑप्शंस, 10p3, राइट? यस सर। यस सर। सो 10p3 कैसा आया? मल्टीप्लिकेशन थ्योरम से आया, राइट? यस सर। यस सर। Yes. So, if you want to arrange 3 objects out of the 10 objects, in how many ways can it be done? First place ke liye 10 options, next place ke liye 9 options, next place ke liye 8 options. 10p3, right? 720. हाँ, अभी calculations मत करिए, calculations का बात नहीं है अभी, formula derivation का बात है, right? Okay? आप ध्यान से देखिए बेटा, आप important है. Let us do the same thing in a different way. यही अरेंजमेंट्स को मैं दूसरे तरीके से करता हूं। देखिए, इफ आई वांट टू अरेंज 3 ऑब्जेक्ट्स फ्रॉम दिस 10 ऑब्जेक्ट्स, मैं इसको ऐसा बोल सकता हूं, पहला मैं यहां से 3 ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करके आई विल सेलेक्ट 3 ऑफ देम एंड देन अरेंज देम, ऐसा भी कर सकता हूं ना? यस सर। सो मान लीजिए आई हैव सेलेक्टेड 3 ऑब्जेक्ट्स फ्रॉम दिस, इन हाउ मेनी वेज कैन आई सेलेक्ट दिस मेरा एजम्पशन के हिसाब से? X ways, right? X ways में मैं 3 ऑब्जेक्ट्स को निकाल सकता हूं यहां से, राइट? मान लीजिए मैं 3 ऑब्जेक्ट्स को निकाल दिया हूं, अब ये 3 ऑब्जेक्ट्स को ये 3 प्लेस में कितना तरीके से रख सकता हूं? 3 factorial ways में, राइट? समझ रहे? यस सर। एक एक सिलेक्शन को मैं 3 factorial ways में अरेंज कर सकता हूं, राइट? एक्स सेलेक्शन को एक्स इंटू 3 फैक्टोरियल वेज में अरेंज कर सकता हूँ, क्या बोले सर? मान लीजिए ये 10 ऑब्जेक्ट से 3 ऑब्जेक्ट निकाले आप, ओके, यू हैव टेकन आउट 3 ऑब्जेक्ट्स, सो ये 3 ऑब्जेक्ट्स को निकाल के इसमें अरेंज कर रहा हूँ, ऐसे भी कर सकता हूँ ना? हाँ सर। यस सर। मान लीजिए आप 3 ऑब्जेक्ट्स को निकाल दिया, तो ये 3 ऑब्जेक्ट्स को 3 प्लेस में कितना तरीके से पुट कर सकते हैं? मान लीजिए इस 10 ऑब्जेक्ट्स को में से 3 ऑब्जेक्ट्स को कितना तरीके से निकाल सकते हैं आप? x तरीके से? ओ हाँ सर, ठीक है। एंड करेस्पोंडिंग टू ईच वे यू हैव 3 फैक्टोरियल वेज ऑफ अरेंजमेंट, राइट? सो टोटल नंबर ऑफ अरेंजमेंट्स क्या होगा? नंबर ऑफ सिलेक्शंस इनटू 3 फैक्टोरियल, राइट? Yes, sir. Yes, sir. So this implies x is nothing but 10p3, the number of permutations divided by 3 factorial. So, yes, sir. So arrangements ko, arrangements ka formula kya hai? NPR, right? Arrangements ka formula point NPR. Haan, kya hai beta? So point mein aa sakta hai to. पॉइंट में नहीं आएगा बेटा, आप एक बार करके देखेंगे हम, ठीक है? ये कैलकुलेट करने के बाद 10p3 will always be a multiple of this. समझ रहे? Yes sir. So NPR क्या है? Number of arrangements, right? Yes sir. Number yes, of arrangements sir. तो क्या करना पड़ेगा? इसको divided by R factorial करना है, समझ रहे? Factorial. That will give you the number. Permutation का है ना? Clear or not? Yes, sir. Yes. देखिए सिंपल है, अगर मान लीजिए 10 में से 3 ऑब्जेक्ट्स को सेलेक्ट करना है, द आंसर इज 10p3 द नंबर ऑफ अरेंजमेंट्स डिवाइडेड बाय 3 फैक्टोरियल, समझ रहे? हां सर। यस सर। बेसिकली अरेंजमेंट्स को ही आप थोड़ा सा मैनिपुलेट कर रहे हैं टू गेट द सिलेक्शंस, ओके? यस यस सर।
So the formula is simply NPR by R factorial. Clear? Yes, sir. And yes, sir. NPR by R factorial का एक और notation है, which is NCR. C का मतलब combinations. समझे? Yes, sir. NPR, P का मतलब permutation है ना? Yes, sir. Yes, sir. So ये जो formula है, NPR by R factorial जो है, उसको हम NCR बोलते हैं. NCR का formula क्या है? N factorial by N minus R factorial into R factorial. Basically NPR is N factorial by N minus R factorial, right? Yes, sir. So extra एक R factorial आया. Sir, ये NCR, NCR by R factorial नहीं होगा? NCR is equal to NPR by R factorial. Okay, sir. Clear है? Yes, sir. पर वो नीचे सर r फैक्टोरियल ज्यादा आ जाए. हाँ, एक r फैक्टोरियल से डिवाइड करना पड़ेगा. दैट विल गिव यू द नंबर ऑफ अरे सिलेक्शंस. क्लियर? हाँ सर, ठीक है. यस सर. अगर नोट किया तो बोलिए. यस सर. वो 10p3 वो समझा दीजिए ना सर. हाँ, एक 10p3 है ना. देखिए बेटा, नॉर्मली हम परमुटेशंस में हम क्या किया, 10 ऑब्जेक्ट है, 3 प्लेसेस में अरेंज करना है. हम क्या किया, फर्स्ट प्लेस के लिए 10 ऑप्शन, सेकंड प्लेस के लिए 9 ऑप्शंस, थर्ड प्लेस के लिए 8 ऑप्शंस है ना, ऐसा ना? ये समझ में आ रहे? यस सर. जो पूछे है उसका देखिए बेटा, जो डाउट पूछे है उसको वो बोलिए. ये समझ में आ रहे? ये यूजुअली हम करते हैं ना बेटा, मंडे है, मंडे वाला लेटर्स को यूज करके आप 3 लेटर वर्ड्स फॉर्म करना है. सो फर्स्ट प्लेस में 6 लेटर्स में कुछ भी आ सकते हैं. फर्स्ट प्लेस हैज 6 ऑप्शंस, मान लीजिए एन आ गया. सेकंड प्लेस के लिए एन नहीं आ सकता ना. सेकंड प्लेस के लिए 5 ऑप्शंस, थर्ड प्लेस के लिए 4 ऑप्शंस. सो 6 से स्टार्ट करके वी हैव रिटन 3 ऑब्जेक्ट्स, 3 मेंबर्स. सो दिस इज कॉल्ड 6p3. So 10 में 3 ऑब्जेक्ट्स को अरेंज करना है. सो 10p3 इज द आंसर. क्लियर? हाँ सर, ठीक है. देखिए, सेम अरेंजमेंट को हम दो तरीके से कर रहे हैं. पहला तरीका क्या है, फर्स्ट प्लेस फिल करना, सेकंड प्लेस फिल करना, थर्ड प्लेस फिल करना. दैट्स द फर्स्ट वे, 3 इवेंट्स. सेकंड टाइम क्या किया, वी हैव नॉट टेकन दीज एज द इवेंट्स. फर्स्ट इवेंट क्या है, इसमें से 3 लोगों को सेलेक्ट कर ही लेता हूँ पहला. इसके बाद वो 3 लोगों को 3 प्लेस में अरेंज करता हूँ. वैसे भी कर सकता हूँ. यस सर. अगर दोनों सेम है तो सेम आंसर आना चाहिए ना, ऐसा ना? हाँ सर, आना चाहिए. सो इसलिए एक है 10p3 मल्टीप्लिकेशन थ्योरम से नंबर ऑफ अरेंजमेंट्स, सेलेक्शंस एंड अरेंजमेंट से x इनटू 3 फैक्टोरियल. सो दोनों सेम होना चाहिए. क्लियर है? यस सर. हाँ सर, ठीक है. So shall I go forward? Next slide में जाओ. Next. Yes sir. NCERT में तो सर यही सब दिया है. क्या बेटा? Sir NCERT में तो सर यही सब दिया है ना? हाँ हाँ, यही सब दिया है. So for example, 6 students, select 2 students. How many ways can it be done? The answer is simply 6C2. समझ में आ रहे? 6C2 का मतलब क्या है? 6P2 divided by 2 factorial. Clear है? Yes. And 6P2 का मतलब क्या है? 6 से स्टार्ट करके 2 नंबर्स लिखना है, राइट? 6 into 5 by 2. So 15 is the answer. Clear है? Yes, sir. Yes, sir. So, number of IPL matches, ये भी यही concept use करके कर सकते हैं. तो 5 कहाँ से आया सर? 6P2 का मतलब क्या है? 6 से start करके 2 numbers लिखना है. मतलब 6 उसमें include रहेगा ना सर? हाँ, include रहेगा ना. 6 से start करके 2 numbers लिखना है, 6 into 5. Okay? Number of IPL matches, क्या होगा? 8C2 होगा या नहीं? 8C2, हाँ सर. 8 में से 2 लोगों को सेलेक्ट करना है, राइट? सो 8C2 का मतलब 8P2 डिवाइडेड बाय 2 फैक्टोरियल, ऐसा ना?
8 पी टू का मतलब 8 इनटू 7 बाय 2 फैक्टोरियल 28 हो जाएगा 28 एक्चुअली इसको इनटू 2 बाद में करना पड़ेगा इनटू 2 हां सर वो लोग दो बार दो बार खेलते हैं ना राइट तो 56 होगा हां दो बार खेल रहा है तो 56 मैचेस होगा क्लियर यस सर यस सर सो 11 सेलेक्शंस आउट ऑफ 14 बेसिकली 14 मेंबर टीम में प्लेइंग 11 सेलेक्ट करना है कितना तरीके से कर सकते हैं 14 सी 11 सी 11 हां सर देखिए जब नंबर बहुत बड़ा होता है ना देखिए 14 सी 11 का मतलब क्या है 14 से स्टार्ट करके 11 नंबर्स लिखना है ना यस सर ऐसा बड़ा हो जाएगा ना सो इस समय हम डायरेक्ट फार्मूला यूज कर सकते हैं 14 सी 11 का मतलब 14 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय NCR is equal to n factorial by n minus r factorial into r factorial, right? Factorial. So 14 minus 11 is 3 factorial into 11 factorial. Clear है? तब भी सर ऊपर वाला तो करना होगा ना सर. हाँ. नहीं मैं देखिए क्या कम क्या कर रहा हूँ देखिए. 14 factorial को 14 into 13 into 13 into 12 factorial into 11 तक छोड़ के यहाँ factor लगा रहता हूँ. 11 factorial काट देंगे. हाँ समझ में रहे? Yes sir. So 11 factorial cancel हो जाएगा 3 factorial is 6 2 जर cancel हो जाएगा yes sir थोड़ा easy हो गया 182 into 2 364 clear है yes sir so 14 yes, members में से yes sir 14 members में से आप 11 members को select करना है तो there are 364 ways clear yes sir So in this way, we can think about selections. So now let us go to our NCERT book. Okay. NCERT book mein questions solve karenge. Sir, ek minute ruke sir. Copy kar lijiye. Sir, ye last wala ek bar aur explain kar denge. Kaun sa? Sir, 11 selections out of 14. What I'm trying to do is, you have a 14 member team. Usme se playing 11 ko select karna hai. So in how many ways can it be done? 14 से 11. यहाँ तक clear है? Yes, sir. ये 14 से 11 का calculation मैं कर रहा हूँ using this formula. NCR is equal to n factorial by n minus r factorial into r factorial. So n factorial 14 factorial by 14 minus 11 कितना है? 3 factorial into 11 factorial. Clear है? Okay, sir. So 14 factorial को मैं 14 into 13 into 12 into 11 तक लिख के छोड़ रहा हूँ factorial लगा के क्योंकि नीचे 11 factorial है ना cancel हो जाएगा ना right yes sir 3 factorial is 6 6 twos are so you multiply this you get 364 as the answer the C मतलब combination होता है हाँ C represents combinations P represents permutations basically NPR represents permutations formula NCR is the combination formula. Okay? So, आप question में check करना है. Selections के बारे में पूछ रहे हैं या arrangements के बारे में पूछ रहे हैं. Arrangements पूछ रहे हैं तो P वाला formula use करना है. Okay? और sir, selection में combination वाला. Selections वाला questions पूछ रहे हैं तो C वाला formula use करना है. Clear? Yes, sir. Yes, sir. ठीक है. Okay? Yes, sir. Yes, sir. So, आपका स्क्रीन दिख रहा है या हेजी हुआ? सर हेजी सर बहुत हेजी बहुत हेजी आप क्लीन आ रहे हैं? हाँ सर अब ठीक है अभी थोड़ा ठीक है ओके सो एक्सरसाइज 7.3 किया था क्या लास्ट क्लास में हम इन हाउ मेनी डिस्टिंक्ट परमिटेशंस ऑफ द लेटर मिसिसिपी डू आइस नॉट कम टुगेदर ध्यान दे दीजिए फोर आइस आर नॉट टुगेदर
क्लियर है? सो हम क्या करेंगे, सब फोर आई सा टुगेदर पहले लेंगे, टुगेदर वाला तो रस्सी मेथड है ना, राइट? हाँ सर, तभी टोटल माइनस टुगेदर। हाँ, सो मिसिसिपी टोटल वाला हम ऑलरेडी किए है, याद है? 11 फैक्टोरियल बाय 4 फैक्टोरियल, 4 फैक्टोरियल 2 फैक्टोरियल, याद है क्या? नहीं? यस सर। हाँ सर, दीज आर द टोटल अरेंजमेंट्स, राइट? इसमें से क्या माइनस करना है सर? माइनस 11 वाला, राइट? फैक्टोरियल। सो ध्यान दे दीजिए, एम आई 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 एस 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 पी पी, दीज आर द वर्ड्स, राइट? दीज आर द लेटर्स, राइट? यस सर। सो आईज को हम बांध लेंगे, शैल वी टाई देम अप? यस सर, स्ट्रिंग मेथड, स्ट्रिंग मेथड है ना, विल टाई देम अप, ओके? यस सर। सो नाउ हाउ मेनी ऑब्जेक्ट्स आर देयर, बोलिए हाउ मेनी ऑब्जेक्ट्स आर देयर? सर 5। नहीं सर, वन ऑब्जेक्ट, वन, दिस होल ऑब्जेक्ट इज द सेकंड ऑब्जेक्ट, 3 4 5 6 7 8, समझ रहे? यस सर, यस सर। क्योंकि ये सारा तो बांधा नहीं है ना बेटा, आप लोग ऐसे ऐसे तो अलग है ना? हाँ सर, वो सारा yes, तो आपको 8 फैक्टोरियल एक्सटर्नल अरेंजमेंट, देखिए एक्सटर्नल अरेंजमेंट सर 8 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय, देखिए ये चारों ऐसे तो सेम है ना, तो अभी भी 4 फैक्टोरियल और 2 फैक्टोरियल तो आएगा ना, ऐसा ना? यस सर, यस सर। ये आइस वाला 4 फैक्टोरियल नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि ये सारे एक ही ऑब्जेक्ट माने है ना आप लोग, आइस सेम, यस सर, राइट? यस सर। सो दीज आर एक्सटर्नल अरेंजमेंट्स इनटू इंटरनल अरेंजमेंट्स, ये आई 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 को आप आपस में कितना तरीके से अरेंज कर सकते हैं? वन, चार ऑब्जेक्ट्स है ना, चार ऑब्जेक्ट्स को 4 फैक्टोरियल बेस में अरेंज कर सकते हैं, 4 फैक्टोरियल होगा सर, बाय बट ऑल आर डिफरेंट है, बाय 4 फैक्टोरियल इफेक्टली 1 ही आएगा, समझ गए? हां सर, यस सर। सो व्हाट इज द आंसर? 11 फैक्टोरियल बाय 4 फैक्टोरियल, 4 फैक्टोरियल 2 फैक्टोरियल, माइनस 8 फैक्टोरियल बाय 4 फैक्टोरियल 2 फैक्टोरियल, क्लियर है? यस सर। यू डोंट नीड टू कैलकुलेट इट सर, डिवाइड क्यों करते हैं सर, वो समझ में नहीं आया, कौन सा डिवाइड किया सर? वो 8 फैक्टोरियल बाय 4 फैक्टोरियल 2 फैक्टोरियल क्योंकि डिवाइड किए ना, 8 ऑब्जेक्ट्स में ये एसएसएसएस तो सेम है ना, रिपीट हो गया ना? हां सर, आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट्स है ना चारों, जैसे ऊपर 4 फैक्टोरियल से डिवाइड किया था ना, ऊपर क्यों किया डिवाइड बाय? रिपीटेशन, अगर एक ही ऑब्जेक्ट बार बार रिपीट हो गया तो उससे फैक्टोरियल का फैक्टोरियल से डिवाइड करना पड़ेगा ना? हाँ सर, तो वो एक बार करते हैं ना सर? हाँ सर, मतलब जो ऊपर से ब्लू वाले से लिखे सर, उसमें 2 बार 4 फैक्टोरियल से डिवाइड किया, क्योंकि ऊपर में आई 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 भी सेपरेट मान लिया मैंने, इसलिए आईस के लिए एक 4 फैक्टोरियल आया, एसएस के लिए एक 4 फैक्टोरियल, पीस के लिए एक 2 फैक्टोरियल। ओ अच्छा सर, ठीक है। नीचे क्या है, आईस को एक ही ऑब्जेक्ट मान लिया ना मैंने? यस सर। हाँ सर, हाँ, तो ये तो सिंगल ऑब्जेक्ट, इसमें रिपीटेशन नहीं है ना? रिपीटेशन कब आएगा? जब इंटरनल अरेंजमेंट्स में जाता हूं तब आएगा। यस सर, ठीक है। सर 8 फैक्टोरियल बाय 4 फैक्टोरियल इनटू 2 फैक्टोरियल, 8 के बाद में 11 क्यों नहीं हुआ? क्योंकि ये सबको बांध लिया ना मैंने, चारों आइस को बांध लिया, उसको एक ही मानना पड़ेगा। हां सर, तो m एक है, ये ऑब्जेक्ट 2 3 4 5 6 7 मिला के 7 और i को मिला के 1। हां, i सारे मिला के 8, क्लियर है? यस सर, यस सर। नेक्स्ट, इन हाउ मेनी वेज कैन द लेटर्स ऑफ द वर्ड परम्यूटेशंस बी अरेंज्ड इफ, देखिए अलग अलग ऑप्शंस दिया, फर्स्ट परम्यूटेशंस में लेटर्स देख लीजिए, एक पी, ई एक ही बार है, आर भी एक ही बार है, एम भी एक ही बार है, कौन सा रिपीट हुआ? टी रिपीट हुआ, और कुछ? नो सर, नो सर, नो सर, कुछ रिपीट नहीं हुआ ना, एक सिर्फ टी रिपीट हुआ, ओके? यस सर। सो नाउ हाउ मेनी लेटर्स आर देयर, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 लेटर्स, ओके? देयर आर 12 लेटर्स इन दिस, सो हाउ मेनी वर्ड्स स्टार्ट विद पी एंड एंड विद एस, ओके? 10 factorial.
ओके देखिए पी से स्टार्ट होना है इसका मतलब पी हैज टू कम इन द फर्स्ट प्लेस. पी फिक्स हो गया ना यहाँ? यस यस यहाँ फिक्स हो गया. ओके सो बिटवीन देम यू हैव 10 ऑब्जेक्ट्स राइट. यस पी खत्म हो गया. यस खत्म हो गया. बाकी 10 को ये 10 प्लेसेस में अरेंज करना है. सो कितना तरीके से कर सकते हैं? 10 फैक्टोरियल बाय 2 फैक्टोरियल बाय 2 फैक्टोरियल बाय 2 फैक्टोरियल बाय 2 फैक्टोरियल. इजी क्लियर और नॉट? यस सर. यस सर. नेक्स्ट ऑल वोवेल्स टुगेदर. ओके ऑल वोवेल्स टुगेदर. सो वोवेल्स को अलग कर लीजिए. टुगेदर का मतलब बांध लेंगे ना राइट? यस सर. यस सर. ई यू ए आई ओ. ओके सारा बबल्स है ना इस पर इसमें? यस यस सर. ए ई आई ओ पांचों है इसमें. ओके क्लियर? यस सर. सो लेट अस सेपरेट देम एंड लेट अस बाइंड देम. ओके सो अब यस सर ये पूरा मिलके एक ही ऑब्जेक्ट है. ये समझ में आ रहा है? यस सर. सो कितना ऑब्जेक्ट्स है सर? 8 हो जाएगा सर. 8 ऑब्जेक्ट्स. एक बार मैं देख लेता हूँ. देखिए ई निकल गया राइट. ओके ये निकल गया. दिस इज गॉन. दिस इज गॉन राइट. ऐसा ना? यस. सो हाउ मेनी ऑब्जेक्ट्स? 1 2 3 4 5 6 7 8 ऐसा ना? यस सर. सो 8 ऑब्जेक्ट्स के लिए 8 फैक्टोरियल. Yes, sir. Divided by 2 yes, factorial. 2 factorial. These are external arrangements, right? Yes, sir. Into, yes, sir. Into kya karna padega? Sir, 5 factorial. 5 factorial. Internal arrangements. Ho gaya answer. Yes, sir. Yes, sir. Easy? Yes, sir. Yes, sir. Isme, sir, 5 factorial sir, divide kyun nahi kiya sir baad mein? Kyunki ye sara alag hai na? A, E, I, Y, U alag hai na? ओ अच्छा सर ठीक है. यहाँ आई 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 सेम है इसलिए बाय 4 फैक्टर किया. क्लियर? यस सर. नेक्स्ट देयर आर ऑलवेज 4 लेटर्स बिटवीन पीएस. ऐसा अरेंजमेंट चाहिए जिसमें पी और एस के बीच में हर बार 4 लेटर है. देखिए सारा क्वेश्चंस आपको एक ही तरीके से कर नहीं पाएगा. यू हैव टू क्रिएट योर ओन लॉजिक फॉर दिस. ओके so let us go back to our whiteboard and see how we can do this. Okay so question kya hai? Permutations right? Yes sir. Yes. aisa arrangement chahiye jisme p aur s ke beech mein kitna hona chahiye? चार लेटर. एग्जैक्टली 4 लेटर्स होना चाहिए. ओके सो कैसे करिएगा? ऑप्शन निकालेंगे. हाँ सर 10p सर वैसे करके करेंगे सर सिलेक्शन. कैसे 10p कैसे करेंगे सर? POS सर निकल जाएगा सर. टोटल 12 वर्ड्स है. हाँ P&S P&S मान लीजिए निकाल दिया तब क्या करिएगा? 10 ऑप्शंस बचेगा. हाँ सर तो फिर 4 में कितना भर सकते हैं सर? 10 × 9 × 8 × तो PS को कहाँ रखे आप? 10P4 होगा. P और S का जो पूरा यूनिट है सर उसको एक स्ट्रिंग मेथड से बांध लेंगे. हाँ, फिर उसमें इंटरनल अरेंजमेंट होगा. बीच में किसको रखिएगा? जब स्ट्रिंग तो बांधिएगा ये तो पता होना चाहिए ना आपको काउंट किसको बांध रहे हैं राइट? यहाँ कुछ भी हो सकता है ना. दिक्कत समझ में आ रहा है आपको? हाँ सर समझ गया. तो कौन से लेटर रखेंगे कौन से नहीं रखेंगे? हाँ, वो है वहाँ रेपिटेशन हुआ तो कुछ होगा, रेपिटेशन नहीं हुआ तो कुछ और होगा. बहुत अलग अलग तरीका होता है ना राइट? हाँ सर. देखिए यस सर. थिंक ऑफ यू. थिंक ऑफ यू एज ए पर्सन हु इज डूइंग दिस. एक्चुअली योर एम विल बी टू डिवाइड दिस होल एक्सपेरिमेंट इनटू इवेंट्स. इवेंट 1 इवेंट 2 इवेंट 3 ऐसा. पहला क्या करिएगा, इसके बाद क्या करिएगा, इसके बाद क्या करिएगा, एक ऑर्डर में आप इस पूरा एक्सपेरिमेंट को एक इवेंट्स जैसा आप डिवाइड कर सकते हैं. तो यू कैन यूज मल्टीप्लिकेशन थ्योरम. क्योंकि ये डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं है ना, डायरेक्ट फॉर्मूला क्वेश्चन नहीं है. कैन यू सी दिस? तो अगर मैं हूं तो मैं क्या करता हूं देखिए. इसको फर्स्ट में बोलता हूं
पहला पी एंड एस को अरेंज कर ली लेता हूँ मैं, पहला पी एंड एस को अरेंज करता हूँ। पी एंड एस को कितना तरीके से अरेंज कर सकता हूँ, इसको फार्मूला यूज नहीं करूंगा, देयर इज नो फार्मूला व्हिच टेल्स मी हाउ आई कैन पुट पी एस, आई हैव टू काउंट दिस। अगर मान लीजिए पी यहाँ आया, यस कहाँ आना चाहिए, फोर बॉक्सेस के अंदर आफ्टर फोर प्लेसेस, आफ्टर फोर प्लेसेस राइट, यस सर, ऐसा ना, सो पी फर्स्ट प्लेस में है तो यस सिक्स्थ प्लेस में होना चाहिए राइट, यस सर, यस। अगर पी सेकंड प्लेस में है तो कितना अलग अलग तरीके से मैं रख सकता हूँ, मैं काउंट करूंगा। सो पी ज्यादा से ज्यादा कहाँ तक जा सकते हैं, यस ज्यादा से ज्यादा यहाँ तक जा सकते हैं ना, ऐसा यस। अगर ट्वेल्थ प्लेस में है तो पी कहाँ होगा, यहाँ होना चाहिए, पी सेवेंथ प्लेस में, पी सेवेंथ तक जा सकते हैं। इसका मतलब पी एस को प्लेस करने के लिए कितना तरीका है मेरे पास, सेवन तरीका, सेवन डिस्प्लेसमेंट, समझ में आ रहे, यस सर। इसलिए पी एंड एस का जो ब्लॉक है वो सात अलग अलग तरीके से रख सकता है, क्लियर है सर, एस पहले और पी बाद में भी तो रख सकते हैं, तो रख सकता है, गुड, टू होना चाहिए ना, सो सेवन इनटू टू लिखता हूँ मैं, यस सर। ये टू क्यों लिखा समझ में, अरे यस सर, क्वेश्चन में इतना दिया कि पी एंड एस के बीच में दो होना चाहिए, पहला पी बाद में एस होना है, ऐसा कुछ दिया नहीं क्वेश्चन में, राइट, नो सर, तो पहला पी बाद में एस जो है सेवन तरीके से लिख सकता है, उसको उल्टा किया तो फिर एक और सेवन आएगा ना, राइट, यस सर, यस सर। सो व्हाट इज सेवन इनटू टू फैक्टोरियल, दीज आर द नंबर ऑफ वेज इन विच आई कैन पुट पी एंड एस, ओके, क्लियर, यस सर, यस सर। सो मान लीजिए मैं क्या करता हूँ, मान लीजिए नाउ दैट आई हैव काउंटेड पी एंड एस, यू हैव टोटल ऑफ you have a total of 14 ways in which I can put P and S, right? Yes, sir. मान लीजिए 14 तरीके में कोई एक ले रहा हूँ, I am taking one of them, okay? मान लीजिए यहाँ S आया, यहाँ P आया, this is one of them, right? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. So first event can happen in 14 ways, right? So once I complete the first event, then what is the second event? मेरे पास 10 ब्लैंक प्लेसेस है राइट, यस सर, यस सर। इस 10 ब्लैंक प्लेसेस में मुझे क्या अरेंज करना है, आई हैव टू अरेंज द रिमेनिंग लेटर्स, यस सर, यस सर। ऐसा कुछ कंडीशन है ना बीच में, क्या कुछ स्पेसिफिक आना है, वैसा कुछ तो नहीं है, नो सर। सो 10 प्लेसेस में आप 10 लेटर्स को अरेंज किया तो एस एंड पी के बीच में चार तो आ जाएगा ना, ऐसा ना, यस सर। 10 लेटर्स को 10 places में कितना तरीके से arrange कर सकते हैं? 10 factorial. 10 factorial. But by 2 factorial क्योंकि t is 2 है. ऐसा ना? हाँ sir, t 2 है. Yes sir. The second event can happen in this many ways. First event can happen in 14 ways. In how many ways first event and second event can happen? 32 हो जाएगा. हो गया 14 into 10 factorial by 2 factorial is the answer. समझ रहे? सर वो एक बार 14 कैसे है सर, फिर से बता दीजिए सर. हाँ 14 का. एक सेकंड मैं फिर एक्सप्लेन कर रहा हूँ, देखिए मैं पहला क्या सोच रहा हूँ, क्वेश्चन में दिया है पी एंड एस के बीच में चार लोग होना चाहिए राइट, हाँ सर, यस सर। तो मैं सोच रहा हूँ पी एंड एस को मैं पहले अरेंज कर लेता हूँ, पी एंड एस को कितना तरीके से अरेंज कर सकता हूँ, देखिए पी यहाँ है तो यस यहाँ आना चाहिए राइट, चार के बाद, हाँ सर आना चाहिए, जैसा पी को शिफ्ट किया तो यस को भी शिफ्ट करना पड़ेगा, यस सर। देखिए पी एंड एस ये वाला एक ऑप्शन है, पी यहाँ है तो एस यहाँ आना चाहिए, वो एक दूसरा ऑप्शन है, पी यहाँ है तो एस यहाँ आना चाहिए राइट, यस सर। तीन हुआ पी यहाँ है तो एस यहाँ आना चाहिए, चार हो गया पी यहाँ है तो एस यहाँ आना चाहिए, पांच अलग अलग तरीका, पी यहाँ हो गया तो एस यहाँ होना चाहिए राइट, पी यहाँ है तो एस यहाँ होना चाहिए राइट। सो कितना अलग अलग तरीका है पी एंड एस प्लेस करने के लिए, सात तरीका है, समझ में आ रहा है, एक दो, हाँ सर सात है, यस सर। बट क्वेश्चन में ये नहीं दिया ना पी पहला आना चाहिए एस बाद में आना चाहिए, नो सर, हां सर। करेस्पोंडिंग टू ईच पी एंड एस, मान लीजिए करेस्पोंडिंग टू ईच पी एंड एस, मान लीजिए पी यहाँ है एस यहाँ है, ओके, एस यहाँ पी यहाँ भी आ सकता है ना, हां सर आ सकता है। सो करेस्पोंडिंग टू ईच ऑफ दिस सेवन यू हैव टू ऑप्शंस, सो टोटल 7 into 2 14 हो जाएगा, ओ अच्छा हाँ सर ठीक है।
So 14 ways are the number of ways in which you can place P and S, right? हाँ सर वो रेस्ट क्लियर है सर. इसके बाद 10 places पे इतना arrange कर सकते हैं, clear है? इसमें हम क्या किया, we have developed the logic based on the question. क्वेश्चन के हिसाब से आप लॉजिक डेवलप करना पड़ेगा, क्लियर है? यस सर. यस सर. क्लियर है बेटा? सो दैट्स यस सर. यस सर. सर ये 14 इनटू 10 फैक्टोरियल बाय 2 फैक्टोरियल को सॉल्व करने पे तो 25 मिलियन करके कुछ आंसर आता है. कैलकुलेशंस यूजुअली हम पीएनसी में कैलकुलेशंस छोड़ देते हैं. इफ वी सर मतलब यही करके छोड़ देंगे. हां एमसीक्यू में भी यही आंसर होगा आपको. वहां पे 7 इनटू 10 फैक्टोरियल लिख सकते हैं. हां लिख सकते हैं. देखिए वही है, आपके पास ऑप्शंस होता है ना. ऑप्शंस में यू विल नॉट बी एक्सपेक्टेड टू फाइंड 10 फैक्टोरियल. उसको भी पता है कि 10 फैक्टोरियल निकालना मुश्किल है. हाँ सर. ठीक है मोस्टली इसी मतलब ऐसा ही कुछ आंसर होगा. हो सकता है आंसर 7 इनटू 10 फैक्टोरियल, ऐसा कुछ आंसर होगा आपको. हाँ सर वो थोड़ा ठीक है. ठीक है इतना तो आप कर सकते हैं. क्लियर? यस सर. हाँ सर. यस सर. यस सर. क्लियर है बेटा? सो वी विल स्टॉप हियर फॉर टुडे.